सभी को हार्दिक स्वागत है हमारा चैनल में फॉक्स वॉरियर गेमिंग चैनल। प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कीजिए। प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए फॉक्स वॉरियर गेमिंग चैनल। मैं आज करने वाला हूँ अनबॉक्सिंग सभी लोग केसेस देख लीजिए। क्रिएट्स इतना सारा है बंडल, मैं ओपन करता हूँ। इसमें कौन सी बंडल परमानेंट आता है हम देख लेंगे। ओपन करेंगे। ओम नमः शिवाय। ओपी भाई ओपी, एक और बार ओपी। एक और है ओपी। अच्छा, अब स्पार्कल की ओपनिंग करेंगे। ओपी इसका हम ओपी ओपी आया। नेक्स्ट ये ओपन करेंगे बॉक्सेस, हम एक एक करके ओपन करता हूँ। 15 आया और ये भी ओपनिंग 50। ओके ब्रो। नेक्स्ट 3 अनबॉक्सिंग है मैक्सिम का 1 यस 3 अगेन दिस अनबॉक्सिंग करेंगे। सरप्राइज कार्ड 20 हम करेंगे MP40 स्किन का बंडल ओपन करेंगे। वाओ ये नहीं मिला। नेक्स्ट MP40 ओके, अच्छा मिला अच्छा मिला। आप फार्मस के ओपन करेंगे। ओपी ओपी मिला ओपी। एक और बार फार्मस की ओपी मिला ब्रो ओपी। और लास्ट की एक डॉक्टर की आया ब्रो। प्लीज सब्सक्राइब कीजिए, देख लीजिए मेरा वेपन्स। एक पीलू में है, एक टम्फोर्ट, एक मिनी 14, 1 2 3 है। क्या रखो ब्रो, ये रखा अच्छा है, बहुत अच्छा है। ये देख लीजिए ये भी है। ओपी ब्रो ओपी ओपी। प्लीज मेरा बर्थडे 19 अक्टूबर पर है। मेरा बर्थडे 19 अक्टूबर है। प्लीज गिफ्ट कीजिए, प्लीज सभी लोग गिफ्ट कीजिए। प्लीज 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 गिफ्ट कीजिए ब्रो। मेरे पास ऑलो किच नहीं है, मैं इसको इक्विप करता हूँ। है गन फार्मस है, ये भी फायर स्टूडेंट ऑफ फायर गन है। और ये नहीं 1 2 3 है ब्रो। ये रखता हूँ ये पेलिकन ये रखता हूँ ये ब्रो। नेक्स्ट नंबर पे है नहीं। और SMG का UMP स्किन ओपी है ना, ओपी VSS का स्किन ओपी, MP40 स्किन ओपी ब्रो ओपी ओपी है। इसकी कितना अच्छा है। इसमें मेरा फेवरेट गन है एक, और SMG में मेरा फेवरेट गन MP40 और P90। एक और थे अदर्स में ये लॉन्चर का ओपी है बरो 23 आवर्स। ये मशीन गन है, कहाँ इस्तेमाल होते हैं मुझे नहीं पता है ब्रो। प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। मैं बहुत पुराना प्लेयर हूँ, देख लीजिए क्या क्या ये 2 स्किन और ये पैंट का कुछ नहीं। स्किन देख लीजिए, मेरे पास कुछ नहीं है। 19 अक्टूबर मेरा बर्थडे है। प्लीज़ गिफ्ट कीजिए अलोक और रिमोट प्लीज़ ब्रो। प्लीज़ गिफ्ट कीजिए सभी यूट्यूबर्स, प्लीज़ गिफ्ट कीजिए। मेरा आईडी है देख रजत
1 2 3 4 5 6 कैपिटल W प्लीज सब्सक्राइब कीजिए। मेरा कैरेक्टर्स दिखाता हूँ अभी। मेरा कैरेक्टर्स है देख, एक किली, हराइटो, उल्फेरा, एक पुलिस और एक है काला, आलमंड, ईगल, एडवर्ड, मैक्सिम, ये सभी है। प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और प्लीज आलोक, मुझे आलोक चाहिए ब्रो, सभी लोग मुझे आलोक चाहिए, आलोक आलोक प्लीज गिव मी आलोक, प्लीज गिव मी आलोक प्लीज। 19 अक्टूबर मेरा बर्थडे है ब्रो, प्लीज गिव मी बर्थडे गिफ्ट, प्लीज गिफ्ट कीजिए इमोट प्लीज ब्रो। आई एम ओल्ड प्लेयर, मेरा पास प्रैक्टिस नहीं है, कुछ भी नहीं है ब्रो। प्लीज सब्सक्राइब कीजिए सभी लोग, धन्यवाद।